अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल जी? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? मैं मोहम्मद तो चल रहा है मेरा यूट्यूब चैनल दिहात में घर। आज मैं मौजूद हाँ आप मकई वाले खेत दे विच। तुस मैं पिछू देख सकते मकई की फसल है पई ते ये देख सकते ये मुकम्मल तैयार थी चुकी है। तो मशीन का आवाज़ आना पिया उसी अज अस कुछ सैलेज करवाने पैसे तो पल्ले पास मशीन लगी वधिया थी तो वह रकबा जो प्लाट है वो मुकम्मल कपी चुके। बाकी हुण ये आला प्लाट आंदे तो अगला आंदे वो कपेंदे वदन मशीन चलती वधिया थी तो जे पहलियां चाल लेना वो मतलब हत्थां नाल काप के इत्थां रख दित्ती। एक मुठ लावा पोसी मशीन दे विच ये मतलब मशीन की जगह बन गई है थी तो हुण जे बाकी रह गई है ना एक खेला खेला इन पईयां देखो ये सारे मशीन ऑटोमेटिक आप कपेसी तो आप ही सैलेज कुत्ता करके देसी सैलेज वास किते तो बाकी तैयार थी चुकी है। मैं तो आपको दिखाया पिछले व्लॉग दे अगर तुसा मेरे रेगुलर व्यूवर वीवे ना तो आपको पता सी असां इतना मकई की फसल जो काश्त की आई तो आप मैं वो व्लॉग मुकम्मल दिखाया आई थी तो अगर जिन्हें दोस्तों ने नहीं दिखा वो वन के देख सकते मकई फुल तैयार थी गई है तई ये देख सकते तुसा देख सकते हो माशाल्लाह किवें खूबसूरत छली तैयार थी गई है तो आज सैलेज वगैरह बंद आप